Dogumentary TV, producing the best breed documentaries on YouTube. काने कोर्सो देवता की आवाज। काने कोर्सो, तुम्हारे नाम की व्युत्पत्ति को जानना तुम्हारे सार को जानने जैसा है। काने मूलतः लैटिन भाषा के कैनिस शब्द से व्युत्पन्न हुआ है, जिसका अर्थ होता है कुत्ता, और कोर्सो कोर्स से निकला है, जो कि मूलतः इतालवी भाषा का शब्द है और जिसका मतलब तगड़ा या मजबूत होता है। बेहद बुद्धिमान और एक प्रभावशाली व्यक्तित्व वाले तुम एक ऐसे व्यक्ति के लिए गंभीर कुत्ते की नस्ल होते हो, जो कि कुत्ते रखने के बारे में गंभीर होते हैं। इटली में खेतों पर रहने का तुम्हारा एक लंबा और कहानियों से भरा इतिहास है। तुम संपत्ति की रक्षा करने के लिए विकसित किए गए थे, बड़े खेल का शिकार कर रहे होते थे और तुम खेतों के अच्छे रक्षक कुत्ते बन गए। तुम शक्तिशाली और एथलेटिक होते हो और एक अनुभवी और कामकाजी मालिक के लिए सबसे अधिक उपयुक्त होते हो। तुमको अपने परिवार के बाहर के लोगों या जानवरों में कोई रुचि नहीं होती। तुम्हारी प्रकृति बहुत अधिक दोस्ताना होने की नहीं, बल्कि अलग से रहने की होती है। तुम उन लोगों की सुरक्षा में हमेशा अत्यधिक सतर्क रहते हो जिनसे तुम प्यार करते हो। अच्छे मालिक के हाथों में और गुणवत्ता के नेतृत्व के साथ तुम एक भरोसेमंद कुत्ते और खुश मिजाज साथी होते हो। तुम स्वभाव से फुर्तीले होते हो और तुम किसी भी चुनौती का सामना करने के लिए तैयार रहते हो, लेकिन शायद ही कभी तुम बेवजह रूप से आक्रामक होते हो। तुम बड़े एथलेटिक और शक्तिशाली कुत्ते हो। तुम कोई सोफे पर पड़े रहने वाले आलसी जीव नहीं हो। तुमको रोजाना अभ्यास की और मानसिक प्रोत्साहन की जरूरत होती है। यदि ऐसा नहीं होता तो तुम काफी विनाशकारी हो सकते हो। खुदाई करना, चबाना और अप्रिय रूप से भौंकना तुम्हारी चिड़चिड़ाहट के संकेत होते हैं, जैसे कि तुम्हारी उच्च देखभाल नहीं की जा रही हो। तुम ऐसे कुत्ते हो जिन्हें काम की या खेलने की जरूरत होती है, ताकि तुमको आज्ञाकारी और विनम्र बनाए रखा जा सके। काने कोर्सो, तुम एक शक्तिशाली विरासत के वंशज हो। काम करने वाले कुत्ते जो रक्षा करते हैं, इतालवी ग्रामीण इलाकों में पशुओं के झुंड को संभालते हैं और शिकार करते हैं, आज खेतों पर सुरक्षा जानवरों के रक्षक के रूप में काम करते हैं, दूसरे कुत्तों को पकड़ते हैं और परिवार के अद्भुत साथी के रूप में अपने महान पूर्वजों की विरासत को श्रद्धांजलि देते हैं।